ये देखिए मैं रोड पे बाइक से जा रहा था और रोड साइड मुझे क्या दिखा, ये आदमी क्या बेच रहा है। क्या लगता है आपको कौन सा बर्ड है, कौन सा पक्षी है? ये उसके बच्चे बेच रहा है। कितने के भाई है, कितने के? 50। और क्या बोलते हैं इस पक्षी को? टर्की। कितने टाइम में बड़ा हो जाएगा?